3 चलो। हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आपने मेरी पहली 2 वीडियो को बहुत ज़्यादा प्यार दिया है। थैंक यू सो मच। मैंने पहले अपने पहले चैप्टर में आपको सर्कुलेशन समझाई थी और सेकंड चैप्टर में मैंने आपको कंडक्टिव सिस्टम पढ़ाया था। आज हम आपको हर्ट साउंड के बारे में बताएंगे, ये कितनी तरह के होते हैं, ये कैसे बनते हैं। ठीक है, आज वाले देखते हैं, हर्ट साउंड देखते हैं। ठीक है, हमारा टॉपिक है हर्ट साउंड का। ठीक है, बस हर्ट साउंड आर द साउंड दैट प्रोड्यूस्ड बाय द मैकेनिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। ठीक है, ये क्या बोल रहे हैं? कहते हैं कि जब एक कार्डियक का एक साइकिल पूरा होता है, जैसे आरए में ब्लड आया, मैंने पहले आपको बताया था कि जैसे आरए में गया, आरए से आरबी में गया, फिर हमारा पल्मोनरी में गया, फिर एलए में गया, एलबी में गया। एक साइकिल जब उसका पूरा होता है, उसके बाद अरोटा में ब्लड चला जाता है। उस एक साइकिल को हम जो उस एक साइकिल के ड्यूरिंग हमारी मैकेनिकल एक्टिविटी हो रही होती है, तो हमारा एक साउंड प्रोड्यूस्ड होता है, उसको हम हर्ट साउंड बोलते हैं। ठीक है, सेकंड, हाउ हर्ट साउंड आर प्रोड्यूस्ड। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे कि ये साउंड बनते कैसे। ठीक है, नंबर 1, फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू कार्डियक चैनल्स। जब ब्लड चैम्बर्स में फ्लो करता है तब एक एक्टिविटी, एक साउंड प्रोड्यूस होता है, उसको हम हर्ट साउंड बोलते हैं। नंबर 2, कंट्रैक्शन ऑफ कार्डियक मसल। मैंने आपको बताया था कि कार्डियक हार्ट के अंदर कुछ ऐसे मसल होते हैं जिसको हम कार्डियक मसल बोलते हैं। ये स्पेशल मसल्स होते हैं। ठीक है, जब ये कंट्रैक्ट होते हैं, हमारे जो हमारा कार्डियक मसल है वो जो कंट्रैक्ट करता है, तब एक आवाज प्रोड्यूस होती है, उसको हम हर्ट साउंड बोलते हैं। नंबर 3, क्लोजर ऑफ वॉल्व हार्ट। ठीक है, हार्ट के वाल्व मैंने आपको बताया था कि 4 तरह के वाल्व होते हैं हार्ट के। जब हार्ट के वाल्व क्लोज होते हैं तब एक आवाज प्रोड्यूस होती है, उसको हम हर्ट साउंड बोलते हैं। ठीक है, इतना समझ में आ गया। आगे हम टाइप समझेंगे कि ये कितने तरह के होते हैं, टाइप्स ऑफ साउंड्स। ठीक है, देयर आर 4 साउंड्स प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। एक साइकिल के दौरान में 4 तरह के साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, नंबर 1, फर्स्ट हर्ट साउंड S1। ठीक है, हम S1 से ही इसकी पहचान करेंगे। फर्स्ट हर्ट साउंड को हम S1 बोलते हैं, सेकंड हर्ट साउंड को हम S2 बोलते हैं, थर्ड को S3 एंड सेम फोर्थ साउंड को हम S4 बोलते हैं। S1 to S4 तक हमारे 4 साउंड्स होते हैं। ठीक है, अब हम आपके इसके बारे में पढ़ते चले जाएंगे, S1, S2, S3, S4। ठीक है, नंबर 1, फर्स्ट हर्ट साउंड S1। ठीक है, इट प्रोड्यूस्ड टू द क्लोजर ऑफ बोथ आर्टरियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स। ठीक है, आर्टरियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स क्या होते हैं? जब मैंने बताया था आपको RA और RB, राइट आर्टरियम और राइट वेंट्रिकुलर के बीच में एक वाल्व पाया जाता है जिसको हम ट्राइकुस्पिड वाल्व बोलते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं आप। ठीक है, ट्राइकुस्पिड वाल्व बोलते हैं हम, ये हमारे राइट साइड में होता है। देन ये बाइकुस्पिड वाल्व हमारे लेफ्ट साइड में, लेफ्ट आर्टरियम लेफ्ट वेंट्रिकुलर के बीच में हमारा एक वाल्व होता है जिसको हम बाइकुस्पिड वाल्व बोलते हैं। बाइकुस्पिड हम ज्यादातर नाम नहीं लेते, हम माइट्रियल वाल्व बोलते हैं इसको। ठीक है, इसको हम दोनों वाल्व्स को क्या बोलते हैं? आर्टरियोवेंट्रिकुलर वाल्व। ठीक है, इट इज प्रोड्यूस्ड टू क्लोजर ऑफ बोथ आर्टरियोवेंट्रिकुलर वाल्व। जब ये आर्टरियोवेंट्रिकुलर वाल्व हमारे क्लोज होते हैं तब S1 हमारा आवाज आती है, उसको हम बोलते हैं फर्स्ट हर्ट साउंड है जो प्रोड्यूस होती है। ठीक है, इट रिसेंबल द स्पोकन वर्ड लव। ठीक है, ये क्या बोल रहे हैं? ये जब क्लोज होते हैं, वाल्व जब क्लोज होते हैं, जो एक आवाज आती है जिसको हम S1 बोलते हैं, हार्ट की फर्स्ट साउंड बोलते हैं, उसका नाम है लव, LUV। ठीक है, जो नॉर्मल हमारे जो लोग होते हैं वो बोलते हैं कि हार्ट में धक धक की आवाज आती है। ठीक है, वो धक धक नहीं, वो लव की आवाज आती है, LUV, लव। ठीक है, लव हो गया। इट सेकंड है इट लॉन्ग लो पिच साउंड। ठीक है, इसकी आवाज है जो वो लॉन्ग होती है और लो पिच साउंड होता है, इसका साउंड बहुत लो होता है। ठीक है, तो इसलिए हम इसको सिर्फ स्टेथोस्कोप के साथ ही सुन सकते हैं। स्टेथोस्कोप आप सबको मालूम है स्टेथोस्कोप क्या चीज होती है। ठीक है, इस स्टेथोस्कोप के साथ ही आपको सुनाई देंगे। आगे है इसका टाइम ड्यूरेशन क्या होती है? इसकी टाइम ड्यूरेशन होती है 0.1 to 0.17 सेकंड। ठीक है, 1 से लेके 17 सेकंड के बीच में ही इसका साउंड की आवाज होती है, साउंड चलता है हमारा। ठीक है, नेक्स्ट है कि आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन पीरियड। जब फर्स्ट साउंड बनती है तो इसका एक और रीजन है आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन पीरियड। इसको आप नोट कर लेना, इसको हम मैं नेक्स्ट उसमें चैप्टर में बताऊंगा कि आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन पीरियड क्या होता है हमारा। ठीक है, फर्स्ट हर्ट साउंड समझ में आ गया। ठीक है, बोर्ड को आप देखते जाएं, जिसको नहीं पता है वो लिखते जाएं, है ना। सेकंड,
सेकंड हर्ड साउंड हमारी S2 मैंने बताया था आपको। अब हम S2 के बारे में पढ़ेंगे, ये क्यों बनता है, ठीक है। सबसे पहले कि इट रिसेंबल वर्ड डब, ठीक है। उससे पहले मैं एक लाइन में भूल गया था, तो मैंने नीचे लिखी है लाइन, वो बताऊंगा मैं आपको। इट प्रोड्यूस्ड ड्यू टू क्लोजर ऑफ बोथ सेमीलुनर वॉल्व, ठीक है। पहले में आर्टरीवेंट्रिकुलर वॉल्व थे, तो मैंने बताया था कि आरओ आरवी के बीच में, एलओ एलवी के बीच में जो वॉल्व है वो क्लोज होने से कहा जाते हैं, ठीक है। उसको हम आर्टरीवेंट्रिकुलर वॉल्व बोलते हैं। सेकंड सेमीलुनर वॉल्व, सेमीलुनर वॉल्व हमारे होते हैं जो पल्मोनरी के बीच में होता है और अरोटा के बीच में होते हैं। इन दो वॉल्व्स को हम सेमीलुनर वॉल्व बोलते हैं, ठीक है। जब ये क्लोज होते हैं देन एक आवाज रिजेंबल होती है, एक आवाज रिजेंबल होती है, इसको स्पोकन वर्ड डब बोलते हैं, डी यू डबल बी डब, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, लब और डब इंपॉर्टेंट है, इन दोनों को आप नोट आउट कर लेना, ठीक है। इसका टाइम पीरियड क्या होता है, 0.1 टू 0.14 सेकंड इनका टाइम है, ठीक है। इट कैन बी हेard बाय स्टेथोस्कोप, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि स्टेथोस्कोप के साथ ही सुनाई देंगे, ठीक है। लास्ट टाइम इट प्रोड्यूस्ड सॉरी इसका टाइम पीरियड मैंने बता दिया आपको, है ना। बस इतना ही था ये, है ना। इट कैन बी हेard बाय स्टेथोस्कोप और प्रोड्यूस्ड टू द सेमिनल वॉल्व से होता है ना, और 0.1 टू 14 सेकंड होता है, ठीक है। थर्ड साउंड पढ़ेंगे हम S3 साउंड, ठीक है। प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग एट द रैपिड फीलिंग पीरियड, रैपिड फीलिंग पीरियड क्या होता है, जब हमारा जो ब्लड है वेंट्रिकुलर में भरता है, जैसे हमारा एक जब आरए में ब्लड आ गया, अब वेंट्रिकुलर हमारा खाली है, जब वो फिल होगा, है ना, जब आरए से आरबी के बीच में फिल होता है, तो चैम्बर फीलिंग होता है, उसको हम रैपिड फीलिंग पीरियड बोलते हैं। जब वो भर रहा होता है उस पीरियड को हम रैपिड फीलिंग पीरियड बोलते हैं, ठीक है। इट प्रोड्यूस्ड ड्यू टू रशिंग ऑफ ब्लड इनटू द वेंट्रिकुलर, मैंने बताया आपको जब रशिंग होता है वेंट्रिकुलर वॉल्व्स के अंदर, जब रशिंग होगा ब्लड तब ये आवाज प्रोड्यूस होती है। इट इनऑडिबल बाय स्टेथोस्कोप, ठीक है। इट इज शॉर्ट लो पिच, ये शॉर्ट होती है और लो पिच होती है, बहुत कम साउंड होता है इसका, स्टेथोस्कोप के साथ ही सुनाई देगी आपको। टाइम पीरियड 0.07 टू 0.10 सेकंड, ठीक है। 7 टू 10 सेकंड्स के बीच में इसकी आवाज होती है। एंड लास्ट फोर्थ साउंड हमारा क्या होता है, इट इज इनऑडिबल साउंड, इट ऑडिबल ओनली इन पैथोलॉजिकल कंडीशन, ठीक है। ये आपको स्टेथोस्कोप के साथ ही नहीं सुनाई देगा, ठीक है। इसके लिए कंडीशन होती है पैथोलॉजिकल कंडीशन में ये सुनाई देता है, इसका एक ग्राफिक होता है, ठीक है। इट प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द आर्टेरियल मसल ड्यूरिंग सिस्टोल, जब हमारा आर्टेरियल मसल है जो, ठीक है, वो कंट्रैक्शन करता है, सिस्टोल करता है, तब ये आवाज प्रोड्यूस होती है। इसका टाइम पीरियड ड्यूरेशन कहते हैं 0.0 टू 0.04 सेकंड, ठीक है। इसकी सबसे कम आवाज होती है, इसलिए ये हमारे को बाय स्टेथोस्कोप के साथ ही नहीं सुनाई देता है। इसके लिए ग्राफ है, इट्स स्टडीड ओनली इन ग्राफिकल रिकॉर्डिंग, एक ग्राफिकल रिकॉर्डिंग होती है जिसको हम फोनोकार्डियोग्राफी बोलते हैं। एक फोनोकार्डियोग्राफी एक हमारा एक प्रोसीजर होता है जिसके दौरान ही हम इसका ग्राफिक्स रिकॉर्डिंग करते हैं, उसमें ही ये आवाजें हमारी सुनाई देती हैं, ठीक है। स्टेथोस्कोप मैंने बताया आपको, एक माइक्रो स्टेथोस्कोप आता है, वो बिल्कुल माइक्रोफोन बना होता है, उसके ऊपर ना माइक्रोफोन बना होता है, उसके साथ हम थर्ड साउंड सुन सकते हैं। नहीं तो हमारे को सिर्फ लब और डब, जो फर्स्ट के दो साउंड है वो हम स्टेथोस्कोप के साथ सुन सकते हैं, थर्ड नहीं सुन सकते। थर्ड के लिए हमारे पास एक मिनी माइक्रोफोन वाला एक स्टेथोस्कोप आता है, ठीक है। एंड लास्ट वाला तो मैंने आपको बताया कि ग्राफिक्स में रिकॉर्ड होगा, ठीक है। ये आज के हमारे हार्ट के साउंड थे, 4 साउंड थे हमारे, ठीक है। ये मैंने आपको समझा दिया। आइसोमेट्रिक आप याद रखना, ये मैं नेक्स्ट अपने उसमें बताऊंगा आपको, ठीक है। और थैंक यू सो मच, आपने पहली 2 वीडियो को बहुत ज़्यादा प्यार दिया है, उम्मीद है आप इस वीडियो को भी बहुत ज़्यादा प्यार देंगे। आपको अगर ये वीडियो मेरी अच्छी लगती है तो आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दें, सब्सक्राइब कर दें, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें। आप कोई अपना कमेंट देना हो, कोई पॉजिटिव नेगेटिव थिंग जो आपने मेरे को वैसा शेयर करनी हो, आप मेरे को कमेंट में बता दें। थैंक यू सो मच, बाय।